अरे रुको रुको रुको, क्या आप जानते हो कि आपकी हड्डियों से चटकने की आवाज क्यों आती है? चलिए बताता हूँ। बस ज्यादा कुछ नहीं, आप वीडियो को लाइक कर देना। दरअसल हमारी हड्डियों में जो जॉइंट्स होते हैं उनके बीच में चिपचिपा सा गाढ़ा सा एक पदार्थ भरा होता है और इसे हम साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये पदार्थ हमारी हड्डियों को मजबूत और स्मूथ बनाता है और हड्डियों को आपस में टकराने से भी रोकता है। लेकिन जब हम बॉडी से कोई एक्टिविटी करते हैं या फिर हड्डियों को खींचते हैं तो हमारी हड्डियों के बीच में मौजूद ये लिक्विड भी खींचता है, जिस कारण से लिक्विड में छोटे छोटे बबल बन जाते हैं और यही बबल जब फूटते हैं तो ये चटकने की आवाज सुनाई देती है।